अच्छा, एक बुढ़िया का दामाद बहुत ही काला था। तो बुढ़िया बोली, दामाद जी आप 1 महीना हमारे यहाँ रुको, दूध दही खाओ, मौज करो और आराम से रहो। दामाद बोला, अरे वाह सासू माँ, आज तो बहुत प्यार आ रहा है मुझ पे। इतने में बुढ़िया बोली, अरे प्यार वार कुछ नहीं आ रहा है कल मुझे, दरअसल हमारी भैंस का बच्चा मर गया है, कम से कम तुम्हें देखकर दूध तो देती रहेगी।